गाइस एक बार चार्ली पुलिस से बचकर भागता है। जैसे ही वही पुलिस वाला देखता है तो वह फायर करता है तो चार्ली सीधे पहाड़ पर चढ़ जाता है और आराम से लेट जाता है। लेकिन तभी वहीं दूसरा पुलिस वाला आता है। चार्ली जैसे ही उस पुलिस वाले को देखता है तो चार्ली अपने स्टाइल में उसे पहाड़ से नीचे डाल देता है और भाग जाता है। और यहाँ ये दोनों पुलिस वाले चार्ली को पकड़ने के लिए जैसे ही भागते हैं, चार्ली भी उसी रास्ते पर आकर टकराकर वापस तेजी से भाग जाता है और एक लास्ट पहाड़ी पर जाकर रुक जाता है। लेकिन वहीं से एक पुलिस वाला चार्ली पर फायर कर देता है और चार्ली भी गोली लगने का नाटक करता है और सही समय आने पर उसे लात मारकर पहाड़ के नीचे फेंक देता है। और चार्ली वहाँ से भागकर एक पहाड़ी में जाता है जिसके दूसरी तरफ भी पुलिस खड़ी होती है। तो